असलम आलकम दोस्तों मैं हूँ फिलहाल इराक़ के शहर नजफ़ में और आज इस वीडियो के अंदर हम जियारत करेंगे इमाम अली रज़ी अल्लान के मकाम की उम्र में जाने की वजह से तीनों खलीफा की ज़ियारत हो जाती है अबूबकर ताला अन्हुम की लेकिन इमाम अली रजी अल्लाह अन्हु की ज़िदारत नहीं हो पाती क्योंकि उनका मकाम यहाँ नजफ़ के अंदर इराक़ के अंदर मौजूद है दो वजह क्योंकि यहाँ का वीज़ा वग़ैरह थोड़ा मुश्किल होता है और बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं होता कि यहाँ पर कैसे आया जाए तो इस वीडियो के अंदर मैं जाने वाला हूँ करबला से नजफ़ की तरफ वो भी पब्लिक ट्रांसपोटेशन के अंदर यानि कि बस या तो फिर टैक्सी के अंदर और वहाँ पर इमाम अली का मकाम तो है ही लेकिन यह भी कहा जाता है कि वहाँ पर आदम आल सलाम की कब्र भी मौजूद है और नू आ सलाम की कब्र भी मौजूद है और मस्जिद के पीछे एक बहुत बड़ा कब्रस्तान है जहाँ पर हुद और साल सलाम की कब्र मौजूद है तो चलिए इस वीडियो के अंदर इन तमाम जियारतों को देखते हैं और वीडियो को पूरा देखें और लोगों तक के शेयर भी करें क्योंकि यहाँ तक के आना थोड़ा मुश्किल होता है हर एक यहाँ पर आ नहीं पाता तो जितना आप शेयर करोगे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसे देख पाएंगे तो यहाँ पर आपको आ जाना है ये है बस कप यहाँ पर बस का को बोलते हैं गैरेज तो गैरेज पर आ जाना है करबला के गैरेज पर यहाँ से आपको नजफ़ की मिल जाएगी यहाँ से आपको हिला की मिल जाएगी आपको बगदाद के लिए मिल जाएगी और बसरा के लिए भी मिल जाएगी तो ये है यहाँ का गैरेज मैं देखता हूँ कौन सी गाड़ी अभी जाने वाली है वहाँ से ये गाड़ी देखो टैक्सी वगैरह इतनी अच्छी नजब के लिए जो बस मिले यहाँ पर अढ़ाई हज़ार की बाकी मैंने कल प्राइवेट टैक्सी का पूछा था वो तो कुछ चालीस हज़ार पचास हज़ार तो ये इस तरह से बस मिलती है बहुत कम से कम मेरे पास से पंद्रह से बीस लोग यहाँ पर बिठाए थे अढ़ाई हज़ार सस्ता है अढ़ाई हज़ार में पहुँच जाऊँगा अढ़ाई हज़ार में वापस आ जाऊँगा तो ये अच्छा मुझे है यहाँ पर बस स्टॉप है करबला से थोड़ा पास में ही इस तरह से है तो आप लोगों को पता हुआ अभी हम पहुँचने वाले हैं इमाम अली अली बस यहाँ पर पहुँच चुका हूँ पहुँचने वाला हूँ बहुत सालों से तमन्ना थी यहाँ पर आने की क्योंकि जो चार खलीफा है बुबक उमर उस्मान तमाम की कब्र पर तो हाजरी हो चुकी थी यहाँ पर हज़रत हज़रतली रज़ी अल्लाह तन की कबर बाकी थी जो कि इराक़ के अंदर है यहाँ पर नजफ़ के अंदर बहुत सालों से तमन्ना थी आज इन पूरी होने जा रही है बस थोड़ी देर में यहाँ पर मैं पहुँचने वाला हूँ बहुत सारे लोगों के दिल में सवाल भी होगा कि हज़रतली यहाँ पर क्यों आए पोफा के अंदर उसका भी एक तारीखी वाक़ है जवाब है ईज़ी तरीके से आपको समझाओ तो हर कंट्री का एक कैपिटल होता है और उस कैपिटल में एक ऐसी जगह होती है जहाँ से रूल्स एंड रेगुलेशन पास होते हैं लॉ पास होते हैं उस जगह को दारुल हुकूमत कहते हैं एग्ज़ाम्पल के तौर पर यू एस एक कंट्री है उसका कैपिटल है वाशिंगटन डी सी और उसमें एक जगह है जिसे वाइट हाउस कहा जाता है वहाँ से तमाम लॉ तमाम चीज़ें पास होती है उसे दारुल हुकूमत कहते हैं अब इस्लाम तो कोई कंट्री नहीं बल्कि एक दीन है तो उसका दारुल हुकूमत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना को बनाया और उसके बाद में तीनों खलीफा अबू उमर उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अनहु के ज़माने में भी मदीना दारुल हुकूमत रहा लेकिन हज़रत अली ने दारुल हुकूमत मदीना से कूफा की तरफ़ शिफ्ट कर दी क्यों शिफ्ट कर दी आगे जानते हैं लेकिन पहले आपको थोड़ा अंदर का नज़ारा बताओ यहाँ पर लिखा है अस्सलाम अलैका या अमीर अल अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अनहु व तमाम ये अंदर के सहन का हिस्सा है आप देख सकते हैं गुंबद को सुनहरी कलर का बनाया हुआ है और यहाँ पर भी मदीना की तरह छतरी लगाई हुई है और यहाँ पर लिखा है सलाम आला अमीर व सलामी रसूल का नज़ारा तो देखो ये बड़े बड़े झूमर तो देखो क्या ही उमदा तरीके से सजाया है ये देखो माशा माशा अभी दिल थाम के बैठो अभी तो मैं आपको इमाम अली रजी तनों की जियारत कराने वाला हूँ तो ये है आपके सामने वो शख्सियत जिसे नबी

और कुछ ालिमों ने इन्हें काफिर कहा नाज़ुबिल्ला और यही काफ़िर कहने वालों ने आपको शहीद किया तो ये है आपके सामने अलीब ने अभी तालि रज़ी अल्लाह तन जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाचाद भाई है आपके दामाद है अशर मुबर में से है ख़लीफ़ा है इमाम है तो यहाँ पर सलाम पेश किया और असर की नमाज़ अदा की अभी यहाँ पर पीछे ये सीमेंटरी है जिसका नाम है सलाम तो वहाँ पर जाता वहाँ पर कहा जाता है कि हज़रत हज़रतम की कब्र है और साल सलाम की कब्र है यहाँ के बारे में भी आता है कि यहाँ पर है हज़रत हज़रत आदम सलाम और हज़रत नू आलम तो ये बाहर का हिस्सा है यहाँ पर देखो पंखे लगे हुए अभी तो फ़िलहाल ठंडी का मौसम है इसी वजह से यहाँ पर इसके ऊपर कवर चढ़ा दिया गया है गर्मी के मौसम में पंखे भी चालू कर दिए जाते हैं और शायद मेरे घर से पानी के फवारे भी चालू कर दिए जाते होंगे अभी तो ठंडी है हवा भी अच्छी चलती है रात को यहाँ पर ठंडी हो जाती है दिन में भी अच्छी खासी ठंडी होती है मौसम अच्छा है तो जिस तरह से मदीना शरीफ के अंदर मस्जिद नबी के पीछे बकी का कब्रस्तान है वैसे ही जेरूसलम के अंदर मस्जिद अक्सा के पीछे कब्रस्तान है वैसे ही यहाँ पर हज़रत अली रजी अल्लाह तनों के मजार के पीछे यहाँ पर एक कब्रस्तान है जिसका नाम है वारिय सलाम यहाँ पर तो ये पते लगे हुए आगे से एंट्री है बहुत ही बड़ा कब्रस्तान है दुनिया का सबसे बड़ा कब्रस्तान है यहाँ पर यहाँ पर कहा जाता है पाँच मिलियन तक के लोग यहाँ पर दफनाए गए हैं तो मैं अभी आप लोगों को वहाँ अंदर जाके बताऊंगा मैं तो फ़िलहाल यहाँ पर मगरिब के बाद तक के रहने वाला हूँ लेकिन फिर रात को क्या होगा कि रात को फिर मैं दिखा नहीं पाऊँगा इसी वजह से मैं वहाँ अंदर से निकल गया पहले कब्रस्तान का ये वीडियो बना लूँ उसके बाद में फिर आगे वापस से अंदर जाऊँगा मेरे ख्याल से ये भी लंबा वॉकिंग का डिस्टेंस है क्योंकि कबस्तान बहुत बड़ा है पूरा कबस्तान दिखाना तो इम्पॉसिबल है छोटे से वीडियो के अंदर दस पंद्रह मिनट के वीडियो के अंदर लेकिन ये वॉकिंग डिस्टेंस है अच्छा खासा लंबा लोग यहाँ पर वो गाड़ी करके जाते हैं आके अंदर तक चलना ना पड़े दुल दुल तो यहाँ पर लिखा है देवानलवाशियाँ अलमजारा शरीफ़ुलखा नबी हूदबी और यहाँ पर यह बताया जाता है सलाम और सारा सलाम की कब्रें यहाँ पर मौजूद है आप देख सकते हैं निशानी दोनों की कब्रें एक ही जगह पर मौजूद है यहाँ पर इतना इंतज़ाम नहीं किया गया है कि लोग यहाँ पर आके हाँ लेकिन लोग जियारत करते हैं ज्यारत करने के लिए यहाँ पर आते हैं और जहाँ पर हजरत अली रजी अल्लाह तू की कब्र है वहाँ पर कहा जाता है कि आदम अलैहि सलाम और नूह अलैहि सलाम की कब्र भी वहाँ पर मौजूद हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे ही वादी सलाम के अंदर दाखिल होंगे पहले ही सीधे हाथ पे आपको यहाँ पर हजरत बूत और सारे सलाम की कब्र यहाँ पर नज़र आएगी वाला वाली कबूल और अलैका या आल केमिर साल है। देख सकते हैं यहाँ पर लोग आते हैं और यहाँ पर नमाज भी पढ़ते हैं यहाँ पर बयान भी चालू है वो जो टूर आता है ग्रुप आता है उन लोगों को उस पर लिखा है कि यहाँ पर स्पीकर वगैरह में बयान करना अलाउ नहीं है कि तो बस जीत करो और यहाँ से चले जाओ तो मेरे ख़्याल से कुरान के अंदर जितने भी नबी आए हैं तमाम नंबी आल सलाम की कब्र की जियारत हो चुकी है अलहदिल्ल अल्लाह का शुक्र है और तमाम मैंने आप लोगों को बताई भी है दुआ करें जितनी जगह बाकी है उसको भी अल्लाह तरफ करें यहाँ से एक और वीडियो ले लेता हूँ आप लोगों के लिए आगे इन शफसल बयान करना होगा तो ये वीडियो काम आएगा कहाँ कहाँ मैं एक पूरा इन एक सीरीज़ बनाऊंगा कहाँ कहाँ मियाँ आई सलाम की कब्रें मौजूद है कहाँ कहाँ उनके मकाम मौजूद है वेबसाइट के अंदर भी मैं तो उसके अंदर अपलोड कर दूँगा और ये खासतौर से इन वीडियो की सीरीज़ शुरू करूँगा आदमी सामने के जगह के मुतल भी और कहाँ उनकी पैदाइश हुई कहाँ कब मौजूद है कहाँ कैसे क्या ज्यादा किया जाएगा सब चीज़ इन डिटेल के अंदर सीरीज शुरू करेंगे यहाँ पर भी जो तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं मैं दुनिया के सबसे बड़े कब्रस्तान के अंदर आ चुका हूँ ये कब्रस्तान नहीं बल्कि एक सिटी हो गई इसका मैंने अभी नेट पे पढ़ा साढ़े चार हज़ार एकड़ के स्क्वायर फुट ऐसा कुछ है तो ये देखो ये तो अभी एक साइड है बीच में चलने का रास्ता है दूसरी तरफ भी उस तरफ भी है कब्रस्तान इस तरफ भी है और ये बहुत ही बड़ा फैला हुआ है और बड़ी बड़ी कपड़े लोग यहाँ पर बनाते हैं इमारतें जैसे बनाते हैं देखो वहाँ पर उन्होंने वो कुछ चारक कोने जैसा वो बना दिया है ये बड़ी बड़ी इमारत इतनी ऊँची ऊँची कपड़े बनाते हैं वहाँ पर अभी और थोड़ा आगे जाऊँगा मैं आप लोगों को बताता हूँ यहाँ से कपड़े में से कैसे मैं चलूँ देखो सब कपड़े चलने के रास्ता चलने का रास्ता भी नहीं है तो यहाँ से मैं कैसे जाऊँ चलने का रास्ता भी नहीं है तो बाहर से चलना पड़ेगा बीच बीच में रास्ता है बीच बीच में अंदर दाखिल हो सकता है तो यहाँ का आप लोगों को दिखा दिया शूट करके अभी आगे चल के आगे वाले एंट्रेंस से एंटर हो के वहाँ का भी आप लोगों को बताऊँगा तो आप लोग देख सकते हैं ये मैं बीच में चल रहा हूँ यहाँ पर से भी एंट्री है वहाँ से भी एंट्री है पूरे कब्रस्तानी कब्रस्तान है चलो यहाँ पर आप लोगों को एंटर होकर बताओ थोड़ा इस तरफ देखो अलमकूम देखो इन लोगों ने इतनी बड़ी बड़ी कब्रें बनाई है इमारतें बनाई है बिल्डिंग्स बनाई है वहाँ पर पक्की सीमेंट वगैरह करके ब्लॉक करके बना दिया है इसको ढाक दिया है और यहाँ पर ज़्यादातर कब्रें जो लोग बुक कराते हैं ईरान से आते हैं ईरान वाले यहाँ पर ज़्यादा दफन कराने के ख्वाहिशमंद होते हैं यहाँ पर ये देखो नीचे पड़ा हुआ है यहाँ मेरे कचरे के अंदर इसी वजह से इस्लाम के अंदर तस्वीर वग़ैरह ममनू है हराम है और ख़ास से बुज़ुर्गों की नबियों की सहाबा की ये यह देखो यहाँ पर इसकी बेदबी और बेइज़्ज़ती हो रही है यहाँ पर नीचे अगर हम ख्याल करें कि ये हज़रत अली है तो फिर क्या कहना हजरत अली कहा और ये तस्वीर कहा यहाँ एक और दरवाजे से एंटर हो गया मैं यहाँ पर भी कब देखो आप लोगों को यहाँ नीचे क्या है भी बनाया हुआ है ताला लगा हुआ है यहाँ पर ये देखो कब्र बना के फ़ोटो लगा के यहाँ पर हार लगे हुए हैं पूरी मार्बल की है वो पूरा तो रूम बनाया हुआ है बहुत सारी जगहों पर देखा कि उन्होंने कुरान यहाँ पर प्ले कर दिया है सीडी के अंदर या फिर कैसेट के अंदर प्ले करके रखा है वहाँ पर 24 घंटे कुरान प्ले होते रहता है यहाँ पर ये देखो इतनी बड़ी जगह इन्होंने ले ली है अंदर जाए कैसे मुझे तो अच्छा नहीं लग रहा है यहाँ पर कब्रों के बीच में से चलना कब्रों के ऊपर से पैर करना लेकिन कैसे जाते होंगे वहाँ पर दिल कर रहा है कि वहाँ जा आप लोगों को बताओ लेकिन कैसे जाओ शायद वहाँ से रास्ता है देखता हूँ वहाँ से बीच में से रास्ता है तो वहाँ जा आप लोगों को बताता हूँ बीच में थोड़ी चलने की जगह है तो मैं थोड़ा आगे तक के जा सकता हूँ देखो यहाँ पर आप लोग कमरे देखो पूरा मार्बल के शीट लगाई हुई है स्क्रू ड्राइवर से पूरा पैक किया हुआ है फ़ोटो के साथ में लगा हुआ है सबके फ़ोटो लगे हुए हैं इस तरफ भी देखो कुछ कुछ जाली लगा के एकदम बंद किया हुआ है यहाँ पर प्याली रखी हुई है लिकली जल किताब लिखा हुआ है कुरान की आयत लिखी है तो ये देखो इस तरफ देखो उस तरफ शायद पुरानी पुरानी है ये सब नई नई लग रही है जिसके अंदर बहुत कुछ मार्बल वगैरह के पुराने कब्र वहाँ पर वो आपको देखा देखो इस तरफ से वो पुराना फिल्म बनाया हुआ है यहाँ पर कुछ तिजोरी भी बनाई हुई है तिजोरी मतलब कि फोटो वगैरह तो कब यहाँ पर मतलब के इन लोगों ने ये बनाया कि ऐसे कि मैं खासतौर से यहाँ पर आया हुआ है जो पुराना कुछ स्टाइल में बना हुआ था आ, पास से देखने के लिए क्या है ये हालांकि सब खबर ही है लेकिन किस तरह से बनाया गया है वो देखने के लिए देख पूरा रूम बना दिया हुआ है अगर कैमरा ऊपर करो पूरा यहाँ से लेके अगर गोल घुमाओ इतना बड़ा कब्रिस्तान है बहुत सारे लोग यहाँ पर दफन होना चाहते हैं हालांकि कुरान हदीस में इसकी फीलत नहीं आई है लेकिन पता नहीं यहाँ पर लोग क्यों दफन होना चाहते हैं और इतना है कि अली जब कोफा आ गए थे तो यहाँ पर बहुत सारे सहाबा भी आए थे तो हो सकता है बहुत सारे सहाबा की कबर भी यहाँ पर मौजूद हो आप लोगों को अशरा मुबशरा सहाबा के नाम मालूम है तकरीबन तकरीबन मैं तमाम साहब कलम की कब्र पर जा चुका हूँ एक ज़ुबर इबन आवाम जो कि यहाँ पर आगे बसरा के अंदर है यहाँ से चार घंटे की दूरी पर है बाकी आपने हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, सब जन्नतलबकी के अंदर है हज़रत अली की ज़्यादा तबी की जॉर्जन में एक अशर मुबशर है तो ऑबियसली बहुत ही बड़ा कब्रस्तान है इसको पूरा कवर नहीं कर सकते बस आपको आइडिया दे दूँ कि कैसा क्या कब्रस्तान है इसके बारे में बहुत कुछ सुना था बहुत ही बड़ा कब्रस्तान की सिटी है यहाँ पर ड्रोन से भी कितने लोगों ने शॉट लिया है अगर वो मिल जाएगा वीडियो तो मैं वो वीडियो डाल के कुछ वॉइस ओवर कर दूँगा आप लोगों को बता दूँगा और ये कब्रस्तान के बारे में सुना था और पीछे ये है सर यहाँ पर गाड़ी भी जाते लोग गाड़ी से ज्यारत करते हैं गाड़ी क्योंकि बहुत बड़ा कब रस्तान चल नहीं सकते तो सुना था इसके बारे में बहुत कुछ नहीं और यहाँ पर हज़रत अली रजी अल्लाह तुम कि कब्र के पीछे ही है तो यहाँ पर मैं आ चुका था ख़ास से मुझे अम्बिया आलम की कब्र की जियारत करनी थी हज़रत हज़रतूद और साल आलम जो कि हो चुकी है अलहमदिल्ला अब यहाँ पर एक दो ज़्यादात बाकी है फिर इन शह अलविदा कह के चले जाएँगे थोड़ा कुछ बाकी अभी